अस्सलाम वालेकुम। मौसमियाती तब्दीली या बारिशों के बायस अचानक से दर्जा हरारत में कमी और नमी में इजाफा से जानदारों की जिस्मानी सेहत मुतासर हो सकती है और परिंदों में फ्लू, नज़ला, बुखार या खांसी की शिकायत दिखाई देती है। इस तरह के हालात में आपके पास एरिनेक या ब्रूफिन या कोल्ड्रेक्स या एरिनेक फोर्ट मुयसर होने चाहिए और अगर सांस लेने में दुश्वारी जैसे मसाइल भी सामने आए तो पल्मोनल सिरप भी मुहैया रखें। बुखार में मुब्तला चिकन्स की खुश्क वेंट, पतली बीटें और मुंह की अंदरूनी झिल्ली भी खुश्क दिखाई देगी। इन तमाम सूरतों में एक इंतहाई करामत दवा इस्तेमाल में लाई जा सकती है जिसे एरिनेक का नाम दिया गया है। एरिनेक में सूडोएफिड्रिन HCl और इब्यूप्रोफेन मौजूद है। इसका इस्तेमाल मर्ज की शिद्दत के हिसाब से किया जाता है। बीमार लागर परिंदों को उनके उखड़े हुए परों से भी पहचाना जाता है। परों में बाकायदा चमक नहीं रहती और ना ही खाने पीने में ज्यादा दिलचस्पी दिखाई देती है। अब तक जितनी भी अलामात आपके साथ शेयर की हैं, अगर इनकी शिद्दत ज्यादा हो तो साफ प्लास्टिक का बर्तन लें, 1 लीटर ताज़ा पानी भरें और इसमें 2 सीसी यानी 2 ml 2 मिलीलीटर एरिनेक सिरप डालें, मिक्स करें और मुतासरा चिकन्स के सामने रख दें या कतरू की सूरत में पिलाएं। यानी पेचीदा सूरत हाल में हम एरिनेक सिरप को पहले दिन 2 सीसी 1 लीटर पानी के हिसाब से इस्तेमाल करवाएंगे, 2-1 का तनासब रखेंगे, अगले दिन 1-1 का, फिर यही सिलसिला परिंदों की सेहतयाबी तक जारी रखेंगे। लिहाजा ये दवा हर हाल में अपने पास पेशगी दस्तयाब रखा करें ताकि बर्ड्स को फ्लू, जुकाम, बुखार, नज़ला वगैरह से बिला ताहीर निजात दिलवाई जा सके। एरिनेक 90 से 100 रुपए के लगभग आसानी से करीबी इंसानी मेडिकल स्टोर से मुयसर हो जाती है, जो कि 120 मिलीलीटर की पैकिंग में दस्तयाब होगी। अगर मर्ज शदीद ना हो तो 1-1 से चलाएं, यानी 1 सीसी दवा, 1 सीसी एरिनेक सिरप, 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी। जब भी मौसम तब्दील हो रहा हो, दर्जा हरारत दिन को ज्यादा, रात को कम या बारिशों के बायस अचानक से कम हो जाए या वैक्सीन करवाने के बाद हल्के फुल्के बुखार की शिकायत हो तो एरिनेक का इस्तेमाल मुस्बत नताइज देता है। इस्तेमाल में लाने से पहले दुरुस्त पैमाइश जरूरी है। सिरिंज या कप वगैरह यूज कर सकते हैं। किसी भी मौसम में हमारी गफलत मुर्गियों को नज़ला, जुकाम, बुखार में मुब्तला करके उनकी जिस्मानी सेहत की खराबी और हमारे लिए मुआशी नुकसान का बायस बन सकती है। लिहाजा जैसे ही ऐसी अलामात नजर आए जिनसे ये खदशा लाहक हो कि जानदार बीमार हो सकते हैं या होने वाले हैं, तो वीडियो में शेयर करदा हदायत, दवा और तदाबीर पे अमल करके कीमती परिंदों की सेहतयाबी के लिए उनकी कारकर्दगी को बरकरार रखने के वाले से इकदाम उठाया करें। एरिनेक सिरप को बतौर एहतियात यानी प्रिवेंशन के तौर पर इस्तेमाल करवाना हो तो उस सूरत में दवा की मिकदार कम रखेंगे, यानी 1 सीसी एरिनेक सिरप, 2 लीटर ताज़ा साफ सुथरा पानी, एक दिन में कम से कम 5 घंटों के लिए अपने चिकन्स के सामने रखें। अगर एरिनेक मुयसर न हो तो बतौर मतबादल पैरासीटामोल, इब्यूप्रोफेन, हल्दी, अदरक, चीनी वाला पानी, इलेक्ट्रोलाइट्स, लहसुन या लेमन के कावा में से किसी एक को घरेलू पैमाने पे इस्तेमाल करवा के नज़ला, जुकाम, बुखार, फ्लू की अलामत को कम किया जा सकता है और जानदारों को नॉर्मल सेहतमंद जिंदगी की जानब लाने के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है। फ्लू, नज़ला, बुखार या खांसी की शिकायत की सूरत में 90 रुपए की कीमत में दस्तयाब होने वाले कोल्ड्रेक्स सिरप को इस्तेमाल करवाने से परिंदों को बिला ताहीर सेहतयाब किया जा सकता है। कोल्ड्रेक्स सिरप पैरासीटामोल, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनिरामिन मैलिएट का मरकब है। अगर आपके परिंदे 8 घंटों में 2 लीटर पानी पीते हैं तो इस 2 लीटर पानी में 1 चम्मच कोल्ड्रेक्स सिरप शामिल करके अच्छी तरह से हल करके परिंदों को पीने के लिए दें। यानी अगर 8 घंटों में 1 लीटर पानी इस्तेमाल होगा तो आधा चम्मच कोल्ड्रेक्स सिरप मिक्स करेंगे। लगातार 5 दिनों तक इसी तरतीब से दवा को ताज़ा पानी में शामिल करके मुतासरा परिंदों को दें। नज़ला जुकाम की वजह से बंद नाक को खोलने, निज़ाम तनफ़ुस के ऊपर वाले हिस्से से एलर्जी का खात्मा करने, मुंह नाक के अंदर सोजिश में कमी लाने, नज़ला जुकाम के शिकार परिंदों में अलामात की शिद्दत को कम करने, फ्लू और बुखार से राहत दिलवाने के सिलसिले में एरिनेक फोर्ट गोलियों का इस्तेमाल मुस्बत नताइज देता है। एरिनेक फोर्ट इब्यूप्रोफेन और सूडोएफिड्रिन HCl का मरकब है, यानी हर गोली में 400 मिलीग्राम इब्यूप्रोफेन और 60 मिलीग्राम सूडोएफिड्रिन HCl मौजूद है। एरिनेक फोर्ट गोलियों की पोल्ट्री बर्ड्स के लिए मिकदार और तरीका इस्तेमाल बगौर समझिएगा। जैसे ही जानदार में नज़ला, जुकाम, दर्द, फ्लू, बुखार, मुख्तलिफ हिस्सों की सोजिश जैसी अलामत दिखाई दे तो बिला ताहीर एरिनेक फोर्ट मुतासरा बर्ड का जुज़वे बदल बनाएं, यानी सेहतयाबी के लिए दवा जिस्म में दाखिल करें। चाहे पानी में शामिल करके पिलाएं, तैयारशुदा या घरेलू ग़िज़ा में शामिल करके खिलाएं या बजरी या सिरिंज। अगर मुतासरा परिंदे 8 घंटों में 2 लीटर पानी पी सकते हैं तो इस 2 लीटर ताज़ा साफ सुथरे पानी में 1 टैबलेट एरिनेक फोर्ट शामिल करें और उतनी देर तक पानी में रहने दें जब तक मुकम्मल हल पजीर ना हो। जैसे ही गोली मुकम्मल हल हो, अच्छी तरह से पानी में शामिल हो जाए, मिक्स हो जाए, तो ये दवा मिला पानी मुतासरा चिकन्स को पीने के लिए दें। रोजाना 8 घंटे लगातार 4 दिनों तक इसी तरह से पानी और दवा का आमेजा परिंदों को पिलाकर उन्हें सेहतयाब करें। या फिर
एरिनेक फोर्ट गोली इस तरह से बारीक पीस लें, पाउडर बना लें और 2 लीटर साफ सुथरे पानी में तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद परिंदों को पिलाएं। बतौर मतबादल आप एरिनेक फोर्ट गोली का पाउडर एक वक्त की ग़िज़ा में, एक वक्त की फीड में शामिल करके भी मुतासरा जानदारों को खिला के उन्हें सेहतयाब कर सकते हैं। लगातार 4 दिनों तक रोजाना पहली खुराक में एरिनेक फोर्ट टैबलेट शामिल करके नज़ला, जुकाम, बुखार, फ्लू, दर्द की अलामत की शिद्दत में कमी ला सकते हैं। इसके अलावा सांस लेने में दुश्वारी का सामना हो, खांसी, नज़ला, जुकाम, छींके, नमोनिया, आंखों के मसाइल, जानदारों के मुंह नाक से पानी बहने लगे और निज़ाम तनफ़्फ़ुस से मुंसलिक मसाइल के इलाज मुआवजा के लिए आप पल्मोनोल सिरप भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। पल्मोनोल 120 मिलीलीटर की पैकिंग के हर 5 मिलीलीटर में क्लोरफेनरामिन मैलिएट, टेर्पिन हाइड्रेट, मेंथोल, अमोनियम क्लोराइड, पोटाशियम बाइकार्बोनेट, अमाइनोफाइलिन पीएच, पोटाशियम सल्फोनेट और पोटाशियम सिट्रेट महसूस मिकदार से मौजूद है और पल्मोनोल सिरप 90 से 100 रुपए की कीमत में करीबी मेडिकल स्टोर से मुहैया हो जाता है, जो कि निज़ाम तनफ़्फ़ुस की खराबी की सूरत में बलगम, रेशा बाहर निकालकर सांस में रवानी पैदा करवाने के हवाले से शानदार नताइज देता है। जानदारों को सांस लेने में दिक्कत का सामना हो, खांसी, बुखार, नज़ला, जुकाम या खराब गले जैसी सूरत हाल में घरेलू पैमाने पर रखे चिकन्स के लिए आधा लीटर पानी लें, उसे नीम गर्म करें। अब एक साफ सुथरा प्लास्टिक का बर्तन लेकर उसमें ये आधा लीटर नीम गर्म पानी डालें और अब 1 चम्मच पल्मोनोल सिरप इस आधा लीटर पानी में शामिल करें। अच्छी तरह से हल करने के बाद मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। जानदारों की तादाद और रोजाना 8 घंटों में जितना पानी इस्तेमाल होता है उसी हिसाब से पल्मोनोल सिरप और पानी की मिकदार रखेंगे। अगर परिंदे 8 घंटों में 1 लीटर पानी पीते हैं तो इस 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरे पानी में 2 चम्मच पल्मोनोल शामिल करें और अच्छी तरह से तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद मुतासरा परिंदों को पीने के लिए दें। लगातार 4 दिनों तक पानी और पल्मोनोल का अमेज़ा जानदारों को पिलाएं। मौसम गर्मा को मद्देनजर रखते हुए 4-4 घंटों के 2 पानी बनाएं या 8 घंटों के पानी के 3 हिस्से बनाएं। एक ही मर्तबा 8 घंटे के लिए पानी ना भरें। कहीं ऐसा ना हो कि पानी का दर्जा हरारत बढ़ने की वजह से जानदार इसे कम मिकदार में पिए। इतनी दिलचस्पी न दिखाएं और आहिस्ता आहिस्ता चिकन अजसाम में पानी की कमी यानी डिहाइड्रेशन का शिकार होते जाएं। वो वाला अफलाक जो पानी कम पीने की वजह से डिहाइड्रेशन की कैफियत में मुब्तला हो जाए, उसे अगर बुखार, नज़ला, जुकाम, खांसी या सांस लेने में दिक्कत जैसे मसाइल का सामना करना पड़े तो उसकी सेहतयाबी कदरे ताहीन से होती है। नज़ला, जुकाम, बुखार से निजात दिलवाने के लिए आप चिकन्स को एक सीट बूटी भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। रोजाना 20 मिनट के लिए लगातार 4 दिनों तक अपने चिकन्स को ये बूटी इस्तेमाल करवाएं। इसके अलावा आप लेमन ग्रास को इस्तेमाल करवा के भी नज़ला, जुकाम, बुखार, फ्लू की अलामत में कमी ला सकते हैं। मुतासरा जानदारों को सेहतयाबी की जानब ला सकते हैं। 1 लीटर ताज़ा साफ सुथरे पानी में 10 टुकड़े खुश्क लेमन ग्रास के डालें, 10 मिनट तक धीमी आंच पे उबालें। अब इस सोल्यूशन में से महलूल में से आधा चम्मच लें और 1 लीटर ताज़ा पानी में डालें। अपने चिकन्स को पीने के लिए दें। लगातार 3 दिनों तक रोजाना 8 घंटों के लिए। जैसे ही आपको इस तरह की अलामत दिखाई दे तो जितनी जल्दी हो सके जानदार को सेहतयाब करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर ये बुखार लंबे अरसे तक आपके चिकन्स में रहा, उनका इम्यून सिस्टम एक मरतबा कमजोर पड़ने लग गया तो उसके बाद दीगर जिस्मों में हमलावर होंगे। उसी के बाद CRD यानी क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज की शिकायत भी सामने आएगी। हल्दी इस्तेमाल करवाते हैं तो छोटे चिकन्स के लिए 5 ग्राम और बड़े बर्ड्स के लिए 10 ग्राम फी लीटर के हिसाब से लगातार 3 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं। लहसुन यूज करवाना चाहें तो 1 तुरी का रस 1 लीटर पानी में शामिल करें लगातार 4 दिनों तक रोजाना 8 घंटों के लिए। और अगर आपके पास खुश्क अदरक है तो 1 चम्मच खुश्क अदरक 1 किलो खुराक में लगातार 4 दिनों तक दोपहर की खुराक में अपने चिकन्स को दें। बतौर मतबादल पैरासीटामोल को इस्तेमाल में लाते हैं तो आधा लीटर पानी में 1 टैबलेट पैरासीटामोल शामिल करें। लगातार 3 दिनों तक जानदारों को पीने के लिए दें। और जैसे ही आपके चिकन सेहतयाब हों तो सेहतयाबी के बाद मल्टीविटामिन्स या इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह लाजमी दें ताकि ज़ाया शुदा ताकत को बहाल किया जा सके। या फिर अगर आपके पास इम्यून बूस्टर मुहैया है तो वो अपने जानदारों को दें। अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।